अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद रज़ा और आप देख रहे हैं रज़ा इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जैसा कि अभी आपने देखा कि इस मोटर से काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आ रही है और आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि इस मोटर से ये आवाज़ क्यों आ रही है और इसमें क्या फ़ाल्ट है और किस तरह से इस फॉल्ट को हम दूर कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर के काम शुरू करते हैं। दोस्तों, एक सबसे ज़्यादा की जाने वाली गलती ये है कि जैसा कि अभी आप मोटर का बेल्ट देखें, ये बहुत ज़्यादा टाइट है। ये आप देखें, बेल्ट इतना ज़्यादा टाइट है कि हाथ से ये दब नहीं रहा है। दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि जब पुरानी बेल्ट ख़राब हो जाती है और उसकी जगह हम नया बेल्ट लाते हैं तो नंबर मिट जाने की वजह से हमें नंबर का आइडिया नहीं होता है। हम एक नंबर छोटी बेल्ट लाकर उसे ज़बरदस्ती मोटर के ऊपर चढ़ा देते हैं। जैसा कि आप देखिए, बहुत ही टाइट है ये बेल्ट और इसे ज़बरदस्ती इसके ऊपर चढ़ाया गया। ये देखें, ये आसानी से उतर भी नहीं रहा। ये देखें, इससे आप इस तरह से दबाते हैं तो इसमें पिले होनी चाहिए। ये बहुत ज़्यादा जाम है। बेल्ट बहुत ज़्यादा टाइट होने की वजह से अक्सर मोटर की शाफ्ट कट जाती है या मोटर का बैरिंग टूट जाता है, या फिर जैसा कि आप नीचे देख रहे हैं, पंप भी बैरिंग वाला है, इसके भी बैरिंग और शाफ्ट वगैरह टूट जाते हैं। इस बात को तो आप समझ चुके होंगे कि बेल्ट हमें ज़्यादा टाइट नहीं करनी चाहिए और बेल्ट टाइट करने की वजह से ही इस मोटर में फॉल्ट आया है। तो पहले हम इसमें एक नंबर बड़ा बेल्ट लगा के इसे चेक करते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आप देखें, हमने एक नंबर बड़ा बेल्ट लगा दिया है और इसमें काफ़ी आपको पिले नज़र आ रहा है। ये देखें, ये बेल्ट जो है आसानी से दब रहा है। पहले A34 का बेल्ट इसमें लगा हुआ था, इस वक्त A35 का बेल्ट हमने लगाया है। अभी बेल्ट का जो सेटिंग है वो क्लियर हो चुका है, बेल्ट सही लग चुका है इसमें। तो अब हम इसे दोबारा चला के चेक करते हैं। दोस्तों, जैसा कि हमने बेल्ट की सेटिंग कर दी है, बेल्ट चेंज कर दिया है, फिर भी इसकी आवाज़ ख़त्म नहीं हो रही है। जब भी कभी मोटर में आवाज़ शुरू हो जाए तो सबसे पहले आप बेल्ट को चेक करेंगे। बेल्ट सही करने के बाद आप इसकी पुली को देखेंगे। जैसा कि ये इसका मोटर का पुली लगा हुआ है, ये वाला। तो अब हमें इसे चेक करना है। उसके लिए हम सबसे पहले बेल्ट को उतारेंगे और इस पुली को देखेंगे। पुली का बोल्ट अक्सर थोड़ा सा लूज़ हो जाने की वजह से भी ये मोटर इस तरह से आवाज़ करती है। तो हम इसके पुली को, बोल्ट को चेक करेंगे। ये देखिए, पुली थोड़ी सी लूज़ है, ये बाहर नहीं निकल रही है लेकिन पुली है थोड़ा लूज़। तो हमें इस बोल्ट को टाइट करना है। जैसा कि हमने मोटर की पुली को टाइट कर दिया है, दोबारा से हम इसे बेल्ट लगा के चला के चेक करेंगे कि आया इसकी आवाज़ ख़त्म हो चुकी है या पहले जैसी आवाज़ हो रही है। दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसकी आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है और मोटर बिल्कुल पानी की तरह चल रही है और किसी तरह का इसमें कोई शोर नहीं है। दोस्तों, इसमें बेल्ट बहुत ज़्यादा टाइट होने की वजह से मोटर की पुली टेढ़ी होकर थोड़ी सी लूज़ हो गई थी, जिसकी वजह से ये आवाज़ हो रही थी। हमने मोटर के बेल्ट को भी चेंज कर दिया है और यहाँ पे हमने पुली को भी दोबारा से टाइट कर दिया है, जिसकी वजह से इसकी आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है और ये मोटर प्रॉपर वर्क कर रही है। सो फाइनली दोस्तों, मेरी आज की ये वीडियो यही तक थी। वीडियो के बारे में कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय ज़रूर दीजिएगा। वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।